નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાશાળામાં ધોરણ સાતના જે હિન્દી વિષયની નવી સ્વ અધ્યયન પોથી આવી ચૂકી છે જેમના ભાગ નંબર સાત પાઠ નંબર નવ સમય સારીણી તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડિયોની અંદર જોઈશું તેમની જે નવી સ્વ અધ્યયન પોથી આવી ચૂકી છે તેમનું પોસ્ટર પણ અહીં આપેલ છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો તેમની અંદર તમને સારાંશ પણ અહીં આપેલ છે प्रश्न एक आपके परिवार के सदस्य द्वारा की गई खरीदारी का कोई एक पर्चा चिपकाइए और उसके संदर्भ में निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देखिए जो तुमने यहाँ अपेल से जो है नंबर एक उपर्युक्त चीज वस्तुएँ कौन सी दुकान से खरीदी है गायत्री प्रोविजन स्टोर से खरीदी है नंबर बी पर्चे कुल कितने रुपये रुपयों की खरीदारी हुई है चार सौ पिस्तालीस नंबर त्रो पर्चे में बताई गई चीज़ वस्तु की सूची लिखिए घी रसना पाउडर कॉफ़ी पार्लेजी बिस्कुट नंबर चार इन चीज़ों में सबसे महंगी वस्तु कौन सी है घी सबसे महंगा है नंबर पाँच उन चीज़ वस्तु की गारंटी या वारंटी दी गई है कितनी किसी भी वस्तु की गारंटी या वारंटी दी गई नहीं है પ્રશ્ન એક બ આપકે પરિવાર કી સભ્ય સંખ્યા કે મતાનું મતાબિક રાશન કી દુકાન કા પરચા બનાવીએ જે અહીં તમને આપેલ છે કોષ્ટક ની અંદર તમે જોઈ શકો છો વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ ત્રણથી આઠની જે નવી સ્વાધ્યાન પોથી આવી ચૂકી છે બે હજાર ચોવીસ પચીસ જેમાં બધા જ ભાગના તમામ વિષયના સોલ્યુશનની તમે પીડીએફ અને બુક મેળવી શકો છો બુક મેળવવા માટે આ કોન્ટેક નંબર ઉપર કોન્ટેક કરી શકો છો અને પીડીએફ આપણી એપ્લિકેશન ઓશન કોચિંગ ક્લાસીસ પરથી મળી જશે પ્રશ્ન એક હોટલ બચ્ચા પાર્ટી કે મેનુ કે આધાર પર નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર લીખીએ તો જોઈએ પ્રશ્ન એક ડ नंबर एक अगर आप मिक्स भाजी पराठा और पुलाव खाते हैं तो कितने रुपये चुकाने होंगे एक सौ बाईस रुपये नंबर बे अगर आपके पास एक सौ पचास रुपये है तो आप मेनू में से कौन सी चीज़ें खा सकते हैं मिक्स भाजी साग पराठा वेज बिरयानी ककड़ी टमाटर नंबर तरह उपरयुक्त तो मेनू में से आपके पसंद की चीज़ों के नाम लिखे लस्सी छाछ वनीला चॉकलेट नंबर चार होटल बच्चा पार्टी मेनू में आप और कौन कौन सी रेसिपी बढ़ाना चाहते हैं पनीर टिक्का सब्जी कुलचा पाव पापड़ और रायता नंबर पाँच होटल बच्चा पार्टी मेनू में आपके पसंद की कौन सी से रेसिपी नहीं है काजू करी सब्जी भाखरी मसाला पापड़ पाइनएप्पल रायता प्रश्न एक होटल बच्चा पार्टी के मेनू के आधार पर निम्नलिखित तो परचा बनाइए जहीं तमने परचा लेके रुपया पहले छह ने पैसे यहाँ पहले छः पनसो सात प्रश्न बे आपके बस्ते में जो भी सामान है उसकी सूची एवं मूल्य के आधार पर, पर परचा बनाइए तमने बना भी है ने आप ले किताब कॉपी कंपास बॉक्स लंच बॉक्स पेंसिल स्केल इरेजर और शार्पनर प्रश्न बे ब पाठ्यपुस्तक में से दी गई राधनपुर बस डिपो की समय सारिणी देखकर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखे नंबर एक काले रंग से लिखित रूट का क्या मतलब है काले रंग से लिखित रूट लोकल बस सूचित करता है नंबर लाल रंग से लिखित रूट का क्या मतलब है लाल रंग से लिखित रूट एक्सप्रेस बस सूचित करता है नंबर तीन प्लेटफॉर्म नंबर एक से कितनी लोकल और कितनी एक्सप्रेस बसें निकलती हैं नौ लोकल बसें और त्रो एक्सप्रेस बसें निकलती है नंबर चार ऐसी समय सारेणी आपने कहाँ पर देखी है ऐसी समय सारेणी रेलवे स्टेशन पर देखी है प्रश्न बे को आपके पांच मित्रों के नाम जन्मदिन ऊंचाई और वजन लिखकर समय सारिणी बनाइए छे मोहित राहुल मिलन सुनील ने शिवम प्रश्न बेड निम्नलिखित जानकारी के लिए कौन सी वेबसाइट देखेंगे नंबर एक बसों के समय सारिणी ई बुकिंग रोड मैप आदि की अधिक जानकारी है तो जी एस आर टी सी आई आर सी टी सी बस रेड बस अभी बस मेक माई ट्रिप गियो बियोबो यात्रा नंबर बी रेल रेल के बारे में अधिक जानकारी के लिए वेर इज माई ट्रेन रेल यात्री एन टी एस इंडियन रेलवे रेलवेज आई आर सी टी सी नंबर थ्री हवाई अंडे हवाई समय सारणी ई बुकिंग के लिए प्रश्न असही जोड़ मिलाइए नंबर एक हराजी तो से नीलाम बिल परचा उछाड़ो बढ़ती चोपड़ो वही नूर प्रकाश नफो मुनाफा चेक रुका फायदा फायदो लाभांश खरीदी ब्याज सूद प्रश्न तरह ब सही जोड़ मिलाइए कोष्टक में क्रम संख्या लिखिए औसत सरासरी कमी बेसी तो कोठी, तो पेढ़ी खरीद खरीददार तो ग्राहक खाता खातु गुदाम तो जवाब वखार चुंगी तो जवाब जकात, नंबर आठ थो जथाबंद दस्तखत सही नगद તો જવાબ આવશે રોકડ તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજી સ્વ પોથીના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે